आहे धुळे जिल्ह्यात असलेल्या साक्री तालुक्यातील पिंपळनेर शहरातून जैन तेरापंत धर्म संघाचे युग प्रधान आचार्य श्री महाश्रमणजी यांचे अहिंसा यात्रेचे पिंपळनेर येथे तेरापंथी जैन बांधवांतर्फे जोरदार स्वागत करण्यात आले

महाश्रमणजी यांना ज्ञानपीठ शाळेजवळील जैन तेरा भवन येथे स्वागत करण्यात आले व त्यांच्या हस्ते तेरा भवनचे उद्घाटन देखील करण्यात आले यावेळी जैन समाजातील ज्येष्ठ कार्यकर्ते धनराज शेठ जैन सुभाष शेठ जैन कुंदनमल गोगड रिकप शेड जैन डॉक्टर पंकज चोरडिया माजी खासदार बापूसाहेब चौरे सुरेंद्रराव मराठे डॉक्टर तुळशीराम गवित ऍडव्होकेट ज्ञानेश्वर एकखंडे डॉक्टर दिलीप चोरडिया राजू टाटिया अनिल जैन प्रकाश गोगड स्वरूप गोगड नथुमल गोगड पवन गोगड जीवन खिवसरा एव्ही मराठे डॉक्टर के पी टाटिया डॉक्टर गिरीश जैन माजी उपसरपंच विजय गांगुर्डे पांडुरंग सूर्यवंशी योगेश नेरकर संजय ठाकरे कैलास गोगड राकेश गोगड दिनेश जैन जितेंद्र जैन हर्षल गोगड राजेश नेरकर देवीदास चौधरी मोहन शेट वालचंद पारख सुरेश पारक, इंदर शेठ जैन अनिल शिंदे मोहन गोगड रुपेश जैन दिलीप जैन रमेश सिंघवी आदी उपस्थित होते तर सामोडे रस्त्यावर यशोदा नगर जवळ हाजी युसुफ शेख सय्यद नौशाद सय्यद शाकीर सय्यद यांनी महाराजांचे स्वागत केले तर मेन रोड खानकाम मशिदी जवळ जुहूर जहांगीरदार लियाकत सय्यद अल्ताफ शेख जब्बार मंसुरी इमाम अण्णा साकीब सय्यद यांनी महाराजांचे स्वागत केले तर बाजारपेठेत बोहोरी समाजातर्फे मुसाजी संचे संचालक मोहम्मदीबाई पिंपनिरवाला यांनी जबरदस्त स्वागत केले रात्री नऊ वाजेनंतर श्री महाश्रमणजी महाराजांचे श्रवणीय प्रवचनात समाजाला संदेश दिला जातो भेद दूर करून जातीय सलोखा ठेवला पाहिजे समाजात व्यवहार असो की सेवा त्यात बेईमानी नको इमानदारीने व्यवहार झाले पाहिजे डॉक्टर तसेच व्यावसायिकांकडे सर्व जाती धर्माचे लोक विश्वासाने जात असतात त्यांच्या विश्वासाला तडा जाऊ देऊ नका हा संदेश सर्व जाती धर्मियांचा आहे एकोपा देशाला चांगल्या दिशेकडे नेतो मी दोन हजार तीन साली पिंपळनेर नगरीत येऊन गेलो त्या काळात मुस्लिम धर्मियांचा ईद हा सण होता त्यावेळी इथल्या मुस्लिम बांधवांनी आम्हाला पाचारण केले होते त्यावेळी त्यांनी कोणताही मांसाहार न करता मिठी ईद साजरी केली आम्ही देखील या ठिकाणी उपस्थिती देत प्रसाद घेतला त्यामुळे भाईचारा हा देशाला एक संघ करतो जीवनात भौतिक सुखाबरोबर आध्यात्मिक सुखाकडे वळले पाहिजे असे मौलिक विचार महाराजांनी यावेळी दिले

जय क्रांतिकारी अभिक्षु की जनाधिपति संत श्री तुलसी की जय जय इधर और

दो आदमी जीवन में झूठ कपट से बचता है और चोरी नहीं करता है इसका मतलब उसके जीवन में ईमानदारी आई है लेन देन करना है बिजनेस करना है धंधा करना है तो उसमें ज्यादा से ज्यादा ईमानदारी रहे थोड़ी तकलीफ आए तो आ जाए परंतु आदमी ईमानदारी को बनाए रखने का प्रयास करे ईमानदारी सच्चाई के पथ पर चलने से कुछ कठिनाई भी आ सकती है परेशानी भी कहीं हो सकती है परंतु सच्चाई ईमानदारी परेशान भले हो जाए पराप्त नहीं होती है इसको याद रखना भी अच्छा है उससे भी कहीं ज्यादा अच्छा है कि वह ईमानदारी जीवन में रहे जीवन के आचरणों में व्यवहार में रहे बाजार में दुकानें होती हैं इतना ही ग्राहक भी कितना सच्चाई से काम करता है दुकानदार के लिए ईमानदारी है तो ग्राहक में भी ईमानदारी होनी चाहिए एक बार एक, एक समाचार गुरुदेव की आज्ञा से या इंगित से मान ले मेरा उस समय आना हुआ था तो 25 नवंबर 2003 को तो छब्बीस नवंबर को डे में हमारा तामारा तामारा। <गलाद> तो, तो उस समय भी वो मुसलमान बंधुओं से उसके संपर्क हुआ था और उस समय वो मिठी ईद मिठी ईद का वो दिन था मुझे स्मृति जितनी हो रही है तो मुसलमानों के वहां वो कुछ भोजन बना था तो कहा कि आप लोग भी आओ फिर हमने सोचा कि कोई मांसाहार तो हम गोत्री नहीं कर सकते तो मांसाहार नहीं है एकदम तो शाकाहार है आज शाकाहार का भोजन है तो मैंने मुनि जी से कहा तुम गाओ गोतरी के लिए तो ये इक्कीस साल पहले की स्मृति कुछ दिमाग में आ गई है तो आज पुनः है ये पिंपल निर्मित

रास्ता दिन के सामने का भी पिपल नेता है तो, तो इस, उस निर्णय के अनुसार आज साम्बोधे की आज दिन में थे माह और शाम को आज पिपल ने आ गए और पिपल नेर में ने तेरा पंथ भवन की जो तो है वहां प्रवास हो रहा है और बिल्कुल ले समाज का यानी तेरा पंथ भवन का निर्माण ये समाज समाज की बात है साथ में धार्मिक गतिविधियां भी भवन में हो सकती है तो ये तेरा पंथी महासभा या दो व्यवस्था हुई है तो ये तेरा पंथ भवन में भी हमारा प्रवास हो रहा है उद्घाटन की रस्म भी अदा हुई तो तेरा पंथ भवन में भी वो धार्मिक गतिविधियां अच्छी चलती रहे अपने ज्ञान ज्ञानशाला है शनिवार की सामयिक है कोई ज्ञान हो जो भी अच्छी गतिविधियां हो सके जितनी संभव हो सके जो तो धार्मिक गतिविधियां भी चले भवन तो भौतिक तो है भौतिकता तो में आध्यात्मिकता जुड़ जाए भौतिक तो भवन में आध्यात्मिक गतिविधियां चले तो धार्मिक आध्यात्मिक दृष्टि से महत्वपूर्ण तो बात हो सकते हैं जीवन तो जीने के अपनी बी अपने हाथ चैनल शेयर करा लाइक करा शब्दगंगा न्यूज पॉइंट चैनल सब्सक्राइब करा अपनी बीता